कोरबा के श्री त्रिपुर यात्रा सेवा समिति छत्तीसगढ़ में वो लोगन बर वरदान बन गए हैं जो तीर्थ यात्रा के लाभ लेना चाहते हैं। श्री त्रिपुर यात्रा सेवा समिति हा लोगन ला कई देवस्थान के दर्शन रियायत में कराथे। ये दरी घलो रामेश्वरम, तिरुपति, बालाजी समेत कई तीर्थ स्थल के भ्रमण कराई गिस। यात्रा ले लहुटे लोगन अब्बड़ खुश दिखिन। असल में श्री त्रिपुर यात्रा समिति डहर ले आने आने जगह की यात्रा कराए जाते। ये दरी यात्री मन ला रामेश्वरम, बालाजी, मीनाक्षी देवी समेत कई तीर्थ स्थल की यात्रा कराई गिस। खास बात यह है कि यात्रा के बेरा समूह डहर ले सबूत जवाबदारी और सुविधा के भार उठाए जाते। तीर्थ यात्रा बाकायदा ट्रेन के माध्यम ले कराए जाते। समिति के सदस्य तीर्थ यात्री मन के देखरेख पर उपस्थित रहते। यात्रा के लाभ न खाली छत्तीसगढ़ बल्कि झारखंड, उड़ीसा, महाराष्ट्र, बिहार और मध्य प्रदेश के लोगन घलो उठाते हैं। श्रद्धालु मन के मानंद जानकारी और गाइड के अभाव में वो यात्रा करे ले बाँचते। फिर त्रिपुर यात्रा समिति मन की मुश्किल आसान कर दे। 23 दिसंबर से यात्रा थी रामेश्वर धाम के लिए 1 जनवरी तक। और ये त्रिपुर यात्रा समिति के माध्यम से हम लोग गए थे। टाइम में मिला, घर जैसे खाना मिल रहा था, नाश्ता भी मिल रहा था घर जैसे, और क्या बोलते सुबह सुबह चाय पानी मिलता था। बढ़िया घुमा फिरा के लाया हमको। साथ में बद्रीनाथ गया था। बद्रीनाथ जाने पर मेरे को बहुत आनंद हुआ। मेरा हार्दिक दिल वहाँ शांत हो गया। यात्रा तो मेरे को बहुत सुंदर लगा। तिरुपति, बालाजी गया था, रामेश्वरम गया था, मल्लिकार्जुन गया था, और कन्याकुमारी, मीनाक्षी मंदिर, और जगह पर खाना पीना जैसे घर जैसे बताया था, बहुत सुंदर लगा। मैं तो ऐसे लग रहा था मन खुद झूमू नाचू गाऊं, इतना खुशी मैंने तो कभी नहीं देखी थी। अच्छा लगी, घूमेन फिरेन, खाना पीना, ट्रेन में आना जाना, घुमा फिरा के मस्त बढ़िया के लाई से बढ़िया रही से। अब जाके भी मन करत है, घूमे के भी मन करत है। त्रिपुर यात्रा सेवा समिति से यात्रा लेके गए थे रामेश्वरम धाम की यात्रा, जिसमें 1400 यात्रियों को हमने दर्शन कराया है। से इनके लिए व्यवस्था थी कि इनके सीट पर ही खाना, चाय, नाश्ता, पानी दिया जाता था। इनके मैनेजर, हर एक बॉगी में एक मैनेजर था जो इनका पूरा ख्याल रखता था। हमारे यात्री हमसे बहुत ज़्यादा खुश हैं। वो अभी दूसरी यात्रा भी करना चाहते हैं। हमार बानी हमर गोट में आज बरत केश मुला दबिदा अपन देखत रहो IBC 24। जय जोहार।